الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم إن للقبر لسانا ينطق به ويقول للمجيد كيف نسيتني ألم تعلم أني بيت الوحشة وبيت الغربة وبيت الضيق أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم وقال تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العظالم بطيب ذكره ورياه السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بزرگان ملت وزیدان محترم پردہ نشی ماں و بہنوں اللہ جل شانہ وعم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا ساتھ ہی ساتھ اللہ نے آج ہمیں ایمان کی تجدید کے لیے اور اس کی درستگی کے لیے یہاں جمع فرمایا جیسا کہ ہم سلسلہ وار گفتگو میں ایمان بالآخرت کے تحت بات کرتے آ رہے تھے کہ آخرت پر ایمان لانے کا مسئلہ کیا ہوتا ہے اس کے تحت ہم کئی نشستیں گزارتے ہوئے قبر کا جو پہلا مرحلہ ہے جس کو آخرت کا جو پہلا مرحلہ ہے جس کو قبر کہتے ہیں اس کے بارے میں ہم گفتگو کر رہے تھے یہ عقائد کی بات ہے کہ عذاب قبر اور ثواب قبر برحق ہے جو شخص قبر کے ثواب کو یا اس کے عذاب کو انکار کرتا ہے وہ شخص کافر ہے جو سرے سے یہ کہہ دے کہ قبر کی کوئی زندگی نہیں ہے یہ صرف مولویوں کی باتیں ہیں ویسا تو کچھ ہوتا نہیں انسان مر جاتا ہے اس کو دفن کر دیا جاتا ہے پھر وہ مٹی میں مل جاتا ہے پھر اس کے ساتھ کچھ سوال و جواب بھی نہیں ہوتے یہ جو عقیدہ اگر کوئی رکھتا ہے تو وہ شخص کافر ہے کیونکہ احادیث متواترہ سے یعنی وہ حدیثیں جو کثرت سے ہر زمانے میں لوگوں کے درمیان رائج تھی احادیث کا بہت بڑا ذخیرہ جس کا انکار کرنا ہی مشکل ہے اس کو احادیث متواترہ کہتے ہیں اس کے تحت قبر کا عذاب ثابت ہے
खबर की जिंदगी साबित है। अब एक तो मुसलमानों का वो तबका है जो कहते तो नहीं कि खबर की जिंदगी नहीं है, जुबान से तो कहते हैं कि सबको मरना है और जाना है, मगर दिल में उसके बारे में यकीन नहीं है, या वो परेशानी या वो तड़प और वो तैयारी जो कब्र की जिंदगी के बरहक होने के यकीन के बाद हासिल होती है वो जिंदगी नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यकीन नहीं है कि कब्र की जिंदगी है। वहां हर इंसान को जाना है, वहां से हर इंसान को गुजरना है, कोई उससे बच नहीं सकता उस राह से। फी जमाना ये जो फिक्र है आखिरत की ये बिल्कुल खत्म हो गई, इसीलिए तो लोग ऐशो आराम में है। जिसको कब्र की तारीकी याद हो, कब्र की वहशत याद हो, उसकी जिंदगी उस तरह के बेफिक्री की नहीं होती। हम अमल में भी पीछे हैं, ईमान में भी पीछे हैं, उसके बावजूद भी आखिरत से और उसके मरहले से गाफिल है, तो इसका बय्यिन सबूत और वाज़ह दलील है कि हमें उस मंजिल से कोई वाबस्तगी ही नहीं और यकीन ही नहीं है। वरना देखिए, होशियार आदमी वो होता है जो अपने सफर को हमेशा जीनत वाला बना लेता है, खबर को अपने सफर को सहूलत वाला बना लेता। जब कोई आदमी सफर के लिए निकलता है तो सवारी को बेहतर से बेहतर तैयार कर लेता, रास्ते में तोशे का भी सही इंतजाम कर लेता, यहां तक के तन्हा सफर करने में किसी को मजा नहीं आता तो साथ में ऐसे दोस्त को रख लेता जिससे उसका दिल लगता है। कौन ऐसा शख्स है जो सफर में जाते जाते अपने दुश्मन को साथ लेकर जाए? दुश्मन तो दूर की बात, हम उम्र आदमी सफर करना पसंद करेंगे, नौजवान है तो बूढ़े को सफर पर लेकर जाना कभी पसंद नहीं करता, क्योंकि बूढ़ों के तकाजे और होते हैं, उनकी मुसीबतें और होती हैं और जवानों के मजे और होते हैं। अगर हम उनको साथ लेकर जाएंगे तो फिर हमारा सारा मजा खत्म हो जाएगा। तो सफर में हर एतबार से तैयारी करते हैं। कब्र भी हर इंसान के लिए एक सफर से दो चार होने की तरह है। सरकार दो आलम ससम ने इशारत फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला ने जिस तरह इंसान को जुबान दिया है उसी तरह कब्र को भी जुबान दिया है। इन्ना लिल कब्र लिसानन, कब्र को भी जुबान है। ये और बात है कि बहुत सी जुबानें जिस तरह हमको दुनिया में समझ में नहीं आती उसी तरह कब्र की जुबान भी सुनाई नहीं देती। जानवरों की जिस तरह बोलियां है हमें मालूम ही नहीं होता वो क्या बात कर रहे हैं। बस जुबानें हैं जिनसे हम वाकिफ नहीं है, वो बात भी कर ले तब भी समझ में नहीं आता। कब्र की भी एक जुबान है। हुजूर ने फरमाया इन्ना लिल कब्र लिसानन, कब्र की भी एक जुबान है। यंतिकु बिही, वो उससे बात करती है। क्या बात करती है? वो मजीद से कहती है जब दफन कर दिया जाए ऐसा शख्स जिसने उससे अनजान होकर जिंदगी गुजारा था उससे पूछती है कैफ नसीतनी, ऐ वो इंसान तू मुझको कैसे भूल गया? तू किसी को भी भूल सकता था, अरे तू मुझे कैसे भूल गया? अलम तालम, क्या तुझे इस बात का इल्म नहीं है? क्या तुझे किसने बताया नहीं था कि अन्नी बैतुल वहशती, के मैं डरावनी जगह हूं, एक ऐसा घर जिसमें रहने से डर और वहशत इंसान के अंदर हैबत तारी हो जाती है, मैं ऐसा घर हूं। और बैतुल गुरबती, मैं एक तन्हाई की जगह हूं, अनजान जगह हूं। और बैतुल दीक, और मैं तंग जगह हूं, बिल्कुल सहूलतें भी यहां नहीं है। कब्र उससे पूछती है क्या तुझे मेरे बारे में मालूम नहीं था? मतलब तुझे मालूम था, उसके बावजूद तूने मेरे अंदर आने के बाद पैदा होने वाली वहशत का भी कोई ख्याल नहीं किया, उसकी तैयारी भी नहीं किया।
कि यहां डरावना मकाम है, डर दूर करने वाली कौन सी ऐसी चीज है जिसको लेकर जाने से वो डर खत्म होगा, तू इसकी तैयारी नहीं किया। और बैतुल गुर्बती, गुर्बत का मतलब गरीबी नहीं है बल्कि अजनबीपन है, तन्हाई है, तू यहां तन्हा रहेगा। जब तुझे मालूम है कि यहां आकर मुझे तन्हा रहना है, अकेला रहना है, तो किसी साथी को साथ क्यों नहीं लेकर आया जो तेरा दिल बहला सके, तेरी दिल जोई कर सके। ओ भाई तू दीकी, यह तंग जगह है, क्या तू अपने साथ कोई ऐसा सामान लेकर आया जिससे मेरी तंगी दूर हो सके। तीन सवाल ये कब्र इंसान से करती है, ये बात भी करने वाली चीज है। सरकार दो आलम हसन बता रहे, तो असल यहां पर ईमान लाना है, यकीन करना है कि ये चीज बरहक है, यकीन करना है। ये नहीं है आज, इसीलिए उसकी तैयारी नहीं है। अब आन के आन हम पर मौत मुसल्लत हो जाए और हमारा जनाजा तैयार हो जाए, तो क्या हमने कोई ऐसी तैयारी की है जो हमें वहां तन्हाई को दूर करे और कियामत तक के लिए हमें बातें करने वाली कोई चीज मिल जाए? ऐसी कोई चीज है? अंधेरा मकाम है। मैं गुनिश्ताई मिसाल दिया था, कभी हम अपने घर में अकेले हो और करंट भी लाइट बंद हो जाए और हर तरफ अंधेरा छा जाए, क्या हाल होगा? घर की तो बात छोड़िए, मैं खुद ये चीज महसूस किया हूं, बाथरूम में हम जाए और अचानक लाइट ऑफ हो जाए, क्या हाल होगा? थोड़ी देर के लिए फौरन वहां से जल्द बाहर निकलने की कोशिश करेंगे कि फौरन यहां से बाहर निकलूं, क्योंकि ये जो घर है दुनिया का, इससे तो बाहर निकल सकते हैं। वो बाथरूम जिसमें हम अपनी हाजत को पूरी करने के लिए गए हैं, वहां लाइट बंद हो जाए तो थोड़ी देर के बाद जल्द से जल्द हम बाहर निकल सकते हैं, मगर कब्र का क्या करेंगे जहां से कभी बाहर निकलना ही नहीं है, निकल भी नहीं सकते। तो वहां उस डर को निकालने के लिए अल्लाह के जिक्र का चराग ही काम आता है। जिसके पास अल्लाह तबारक व तआला की याद हो, अल्लाह के जिक्र की दौलत जिसके पास हो, वो दौलत और वो जिक्र नूर की तरह वहां कब्र में जाते ही रोशन हो जाता है, वो हमेशा उसकी रोशनी में गुजारता है। मिसाल के तौर पर जैसे ही लाइट चली जाए और हमारे पास पहले से एक टॉर्च हो, हम उसको रोशन कर दें, तो वो जो खौफ और वहशत तारी होने वाली थी और थोड़ी देर के लिए आ गई थी, वो वहशत, वो घबराहट जो आई थी, फौरन एक दूसरी रोशनी के जरिए से हमने उसको दूर कर दिया। बैतुल गुर्बती, तन्हाई का मकाम है, यहां कैसे तुम तन्हा रहोगे? किसी साथी का इंतजाम कर लेते, हम घर में तन्हा नहीं रह सकते, मस्जिद में भी अकेले सो नहीं सकते हम, हालांकि अल्लाह का घर है, कौन से शयातीन आ जाते नहीं मालूम। जो शख्स घर में अकेला नहीं रह सकता, वक्त गुजार नहीं सकता, उसको डर लगता है, मस्जिद में भी अकेला रह नहीं सकता, वक्त गुजार नहीं सकता, उसको वहां भी डर लगता है, तो वो इस बात पे कैसे मुतमईन हो गया कि मैं कब्र में तन्हा रहूं और कैसे मैं रह सकूंगा? वहां पर ये जो तन्हाई को दूर करने वाली चीज है वो कुरान है। क्या है वो? कुरान है। कुरान के मतलब कुरान को सिर्फ तिलावत करना नहीं है, जो उस पर अमल किया, उसके मुताबिक अपने जिंदगी को ढाल लिया, अल्लाह तबारक व तआला कब्र में उस कुरान को मुनिस बनाकर भेजेगा। मुनिस का मतलब ऐसा साथी, ऐसा दोस्त जिससे दिल लग जाता है, हमारा जो बेस्ट फ्रेंड होता है। दुनिया में कोई बेस्ट फ्रेंड नहीं है, बेस्ट फ्रेंड कौन है? जो हमेशा हमारे साथ हो, गम में भी साथ हो, खुशी में भी साथ हो। खुशी में तो सब साथ रह जाते हैं, गम में साथ हो, जब सब साथ छोड़ दे उस वक्त जो साथ देता है वो असल दोस्त है। शादी में तो सब मुबारकबादी देने के लिए आते, मगर क्या मालूम कि कौन मुबारकबादी देने के लिए आ रहा है और कौन हमारा खाना खाने के वास्ते आ रहा है। हम समझ रहे कि यह हमें मुबारकबाद देने के वास्ते आया है, उसके भी बहुत से मकसद होते हैं।
اب یہ وہ مقام ہے جہاں پر سارے لوگ چلے گئے دفنا کر، جس کو دوست سمجھتے تھے وہ بھی چلا گیا، جو بیٹا تھا وہ بھی چلا گیا، جو بھائی تھا وہ بھی چلا گیا، جس کو دل چھوڑ کر یاد کرتے تھے، چاہتے تھے، وہ جاتا جاتا مٹی ڈال کے گیا ہے۔ اب کون آئے گا؟ اب صرف وہ آئے گا، وہ قرآن آئے گا جس کو اللہ تبارک و تعالی نے نور بنا کر رکھا، جس کو ساتھی بنا کر رکھا، وہ آ کر وہاں پر بیٹھ جائے گا۔ اور اللہ تبارک و تعالی قرآن کو ایک ایسے خوشنما صورت کے ساتھ بھیجیں گے کہ یہ شخص اس صورت کو دیکھتے دیکھتے ہزاروں سال گزار لے گا، قیامت آ جائے گی اس کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ میں کتنا عرصہ گزارا ہوں۔ اس کی مثال دیتے ہوئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جیسے کہ جلوے کی رات دولہا اور دلہن ایک دوسرے سے پہلی ملاقات کی لذت کو اٹھاتے اٹھاتے صبح ہو جاتی ہے، ان کو معلوم بھی نہیں ہوتا، معلوم بھی نہیں ہوتی کہ صبح ہو گئی ان کو، وہ رات بہت تنگ معلوم ہوتی ہے، چھوٹی معلوم ہوتی ہے۔ اسی طرح اس کی بھی وہ مثال تو ادنا ہے سمجھانے کے واسطے مثال، لیکن حقیقت تو کچھ اور اس سے بھی آگے کی چیز ہوتی ہے۔ پھر فرمایا حضور نے کہ یہ جو ہے تنگ مقام ہے، قبر کی تنگی کیسے دور ہوگی؟ قبر کی تنگی کیسے دور ہوگی؟ بالکل چھوٹی چیز ہے، ہم کروٹ پلٹے بغیر اگر کسی کو سلا دے کیا سو سکے گا؟ ہوں یہ بھی بہت بڑی سزا ہے۔ جو لوگ فریش بستر ہو جاتے نا، کئی دن تک بستر پہ زندگی گزرتی، صرف وہ لیٹ کر رہنا خود ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہوتا ہے۔ اس وقت معلوم ہوگا کہ انسان کو کہ کروٹ پلٹنے کی جو طاقت اللہ دیا ہے وہ کتنی بڑی نعمت ہے، کروٹ پلٹنا کتنی بڑی نعمت ہے۔ یہ چھوٹے بچے رہتے ہیں جو بالکل تین چار مہینے تک ان کو کروٹ پلٹنا بھی نہیں آتا، تین چار مہینے تک بس ایسے ہی لیتے ہوئے رہتے ہیں، پلٹ نہیں سکتے۔ بہت دیر کے بعد بچہ رونے لگتا ہے، ماں سمجھتی ہے کہ یہ بہت دیر تک ایک ہی حالت میں لیٹا ہوا ہے، اس لیے اس کی کمر درد ہو رہی ہے، اس لیے ماں اس کو آغوش میں اٹھا لیتی ہے۔ کیا ہم نے کسی ایسے آغوش کا انتظام کیا جو ہمارے بہت دیر تک لیٹ کر تنگی کی حالت میں رہنے کے بعد اپنی آغوش میں اٹھا کر ہم کو محبت کے ساتھ اور اس تکلیف کو دور کرنے کا ذریعہ بنے؟ جس سے تنگی دور ہوتی ہے وہ کون سی چیز ہے؟ جس سے تنگی دور ہوتی ہے قبر کی، وہ نماز ہے۔ نماز وہ چیز ہے جو انسان کو، وہ جیسی ہے اس اعتبار سے اس کی تنگی دور ہو جاتی ہے، اس میں اتنی وسعت ہے نماز میں کہ اللہ سے ملاقات کی چیز ہے، یہ نماز آتے ہی خود بخود قبر کشادہ ہو جاتی ہے انسان کی۔ تو یہ چند عمل نہیں ہے بلکہ سارے بہت سے ایسے اعمال ہے، انشاءاللہ ہم ہر ایک کے تفصیل سے پھر بات کریں گے۔ لیکن بات پہلے قبر پر ایمان لانے کا ہے کہ یہ پہلے یہ چیز برحق ہے، اس کو سمجھے، یہاں کام آنے والی چیزیں کیا کیا ہے، اس کا انتظام کس طرح سے کرنا چاہیے۔ اگر اس کا انتظام نہیں کریں گے تو پھر بہت بڑا خسارہ ہے۔ جہاں جاتے ہیں ہم سفر کے لیے، اس سفر کا پورا انتظام ہم کر لیتے ہیں، تو قیامت تک کے لیے جہاں رہنا ہے وہاں کا انتظام کیا کریں گے؟ وہاں کا فرش کیا ہوگا؟ وہاں کا بچھونا کیا ہوگا؟ ایک ایک چیز ساتھ لے کر ہم دنیا کے سفر طے کرتے ہیں، وہاں پر ہم نے کون سا انتظام کیا ہے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز کو چھپا کر نہیں رکھے، ہر چیز کو بیان کر دیے۔ اب کسی کو یہ افسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ بھئی قبر کیا بول رہی ہے، ہم کو کیسے معلوم ہوگا، ہمارے آقا نے سب کچھ بتلا دیا۔ ارے تم نہیں سن سکے تو کیا ہوا، میں تو سن رہا ہوں، میں بتا دوں گا تم کو۔ ایسا نہیں اچانک ایک صورتحال آ جائے اور ہم پریشان ہو جائے، کبھی پریشان نہیں رکھے سرکار دو عالم مسلم۔ اسلام کی خوبی ہی یہی ہے کہ کسی بھی مقام پر تنہا نہیں چھوڑا اسلام، نہ زمین کے اوپر نہ زمین کے اندر، وہاں جانے کے بعد کیا ہے، یہاں رہنے کے بعد کیا ہے۔
कैसे हालात का सामना करना पड़ेगा, उसका तदारुक कैसे होगा, सब बता दिया। अब तैयारी के लिए सिर्फ यह है कि उसका यकीन होता, कल सफर करना ही हमको नहीं है तो क्यों तैयारी करेंगे हम, अगर है तो 2-3 दिन पहले तैयारी करेंगे और वहां के हालात भी दरियाफ्त करेंगे, जहां हमको जाना है वहां का मौसम कैसा है। अजमेर से भी जा रहे तो वहां का मौसम कैसा है पहले से मालूम कर लेते, कितने डिग्री ये है, कितने ये है वो है, सब मालूम करके रखते। अगर मौसम बहुत ज्यादा सर्दी का है तो जाते नहीं, सफर ही कैंसिल कर देते, क्योंकि ये सफर हमारे इख्तियार का है इसलिए हमने कैंसिल कर दिया। अब उस सफर को क्या करेंगे, कौन रोक सकता है उस सफर को जब वो सर पे आ जाए, वहां खाने के लिए क्या है, वहां क्या हमारे मिजाज का खाना होता या नहीं होता नहीं मालूम। ये टूर्स वाले जो जाते ना, ये लोग पहले वो टूर्स के चार्ट में लिख के रख देते, वहां जाने के बाद सऊदी जा रहे हैं तो वहां पहले लिख देगा यहां है, वहां आपके लिए हैदराबादी खाना का खाने का इंतजाम होगा, यहां जिस इलाके के लोग जा रहे हैं वहां लिख दिया जाएगा नीचे के यहां पर तुम्हारे इलाके का खाना दिया जाएगा। इलाका तो सऊदीया का है मगर खाना कौन सा होना है, हमारे मिजाज का, हमारे पसंद का। वहां का खाना अगर देंगे, वहां तो वैसे वो बिरयानी बांटते वो लोग, अरफे के दिन बिरयानी तकसीम करते, वो बिरयानी जो है जैतून के तेल से बनाते, एक निवाला हम नहीं खा सकते हो। बिरयानी देखते हैं बड़ी खूबसूरत रहती है, वो तकसीम ही कर देते मगर खा नहीं सकते। फिर हालांकि जैतून का तेल बहुत आला तरीन तेल है, वो बहुत महंगा है, मगर हमारा मिजाज उसको सूट नहीं करता। फिर हमको हमारे इंडिया का ही तेल रिफाइंड ऑयल होना पड़ता है, इसी तेल से बना हुआ हम खा सकते हैं। देखिए एक एक चीज का अंदाजा करते जाइए, हर चीज वहां हमारे सहूलत की होना पड़ता है, उससे हटकर हम दूसरा काम नहीं कर सकते, वहां की गिजा हम नहीं खा सकते, हालांकि वो उनके पास बहुत बड़ी चीज होती है। इंसान जब इतना कमजोर है, ये मौकती है, चंद दिन के लिए ही एग्जिस्ट कर लो, तब भी हम नहीं कर सकते। जहां पर चंद दिन के लिए इंसान एग्जिस्ट हो नहीं सकता, थोड़ी देर के लिए हम एक रात के लिए हमारा बर्थ कंफर्म ना हो तो हम कितने परेशान होते हैं, वहां फौरन वो कैंसिल कर देते और बस से बुकिंग कर लेते हम। हजारों मसाइल होते, भाई रात में नींद नहीं लगती, नींद खराब हो जाती, ठीक है नींद खराब हुई तो एक रात की नींद खराब होने से क्या हो जाएगा, कौन सी कयामत जाएगी, दूसरे दिन तो हम उसकी तलाशी कर ले सकते हैं, मगर नहीं, उसके बावजूद भी हम पूरी सहूलत लेकर पैसे खर्च होते तो हो जाए मगर सहूलत का सफर हम हासिल करना चाहते हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला निशानियां बता रहा है, तुम जिस तरह दुनिया में सफर करते हो और सफर में अपने सहूलत के तकाजे को सामने रखते हो, उसी तरह आखिरत का भी एक बहुत बड़ा सफर है, तुम्हें मैदान महशर में पहुंचने तक दरमियान में सफर है, वहां डायरेक्ट तुम नहीं पहुंच सकते, एक सवारी है उसी का नाम कब्र है, वो कब्र के रास्ते से गुजरने के बाद ही तुम यहां पर आकर पहुंचोगे। अब ये सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है कि अल्लाह तबारक व ताला ने हमको सबसे आखिर में पैदा किया, आखिर में लाना एक बहुत बड़ी नेमत थी। यहां एक सवाल हो सकता है कि हुजूर सारे अंबिया के सरदार है तो हुजूर को आखिर में क्यों भेजा अल्लाह, फिर आखिर में आना ये खूबी है या खामी है, फर्स्ट रहना वो खूबी है ना, आखिर में आना ये कोई बड़ी बात, कौन सी बड़ी बात हुई, मालूम तो बजाय ये होता कि आखिर में जो आते हैं वो आखिर होते हैं। इस जाहिरी एतबार से सबसे पहले जो अंबिया आए हैं वो मोतबर होना था, और मोतबर होने में पहले आना अगर शर्त होता तो अल्लाह तबारक व तआला सरकारे दो आलम को सबसे पहले मबऊस फरमाता, सरकारे दो आलम को दरमियान में नहीं बल्कि आखिर में लेकर आया। यहां हुजूर का आखिर में आना नेमत है, वजह क्या है, इसकी वजह यह है कि आखिर में आना यह हुजूर का खुद मंशा था। हुजूर फरमाते नहनुल आखिरून अस्साबिकून,
حضور فرماتے ہیں کہ میں اور میری امت آنے کے اعتبار سے تو آخر میں دنیا میں آئیں گے، مگر جنت میں جانے کے اعتبار سے سب سے پہلے جنت میں جائیں گے. تو سب سے آخر میں آنے کو سب سے پہلے جنت میں جانے کے درمیان ایک تعلق ہے. وجہ یہ ہے کہ جتنے پہلے کے لوگ تھے ان کی عمریں زیادہ تھی، اور جیسے جیسے انسانیت قیامت کے قریب ہوتے گئی عمریں ختم ہو گئی، قد بھی ختم ہو گیا، صحت بھی ختم ہو گئی، ہر چیز ختم ہوتے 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 آگے. جس طرح ہماری عمریں ہمارے اس زمانے کے 10 سال کا بچہ ہوتا ہے، پہلے زمانے کے 100 سال کے برابر ہے. وہ 100 سال کے بعد بچے کی جو عمر ہوتی تھی پہلی امتوں میں، وہی عمر ہمارے زمانے کے 10 سال کے بچے کی ہے. مطلب یہ ہوا کہ یہاں جو آخری عمر ہے 60-70 سال 80 سال، تو پہلے کے زمانے میں 600-700-800 سال ہوتے تھے. اس طرح آج کوئی 100 سال جی لیا تو ہم گنیز بک میں اس کو جگہ دے دیتے. تو پہلے زمانے میں 1000 سال اگر کوئی جیتا تو اس کا مقام وہ ہوتا تھا. فرعون کو اللہ تعالیٰ 1200 سال کی عمر دیا. اس لحاظ سے ہمارے ماحول کے لحاظ سے اگر دیکھیں گے تو وہ 120 سال جیا ہے. مطلب تو عمریں اتنی بڑی ہوتی تھی. عمر کا بڑھ جانا بھی ایک بہت بڑی نعمت سے محرومی ہے، کیونکہ زیادہ عمر ہو تو نیکیاں کرنے کی تو امید نہیں ہے، لیکن گناہ کرنے کی امید زیادہ ہے. زیادہ عمر ہو تو نہیں معلوم گناہ زیادہ ہو جائیں گے. جتنی عمر گزارے اتنے سانسوں کی اللہ کے پاس پوچھ ہوگی، اتنے سانسوں کا حساب ہوگا. حضور نے یہاں تک ارشاد فرمایا انسان جتنی سانسیں لیتا ہے وہ سانس ایک ایک شیشی میں اللہ تعالیٰ بند کر کے رکھتا ہے. بروز قیامت میزان پر ان شیشیوں کو پیش کیا جائے گا، اور وہ سانس جو لیا تھا اس سانس کو لیتے ہوئے اس کا کیا خیال تھا، کیا گناہ کر رہا تھا، اس کا حساب ہوگا. اور 24 گھنٹے میں انسان 25 مرتبہ سانس لیتا ہے، 24,000 مرتبہ. 24 گھنٹوں میں، ایک دن میں 24,000 مرتبہ انسان سانس لیتا ہے. یہ آخر میں آنا کتنی بڑی نعمت ہے. اس کی بہت بڑی نعمت، یہ نعمت اس لیے ہے کہ ہم بہت کم وقت قبر میں زندگی گزاریں گے، کیونکہ اب قیامت قریب ہے نا. ہمارے بعد کوئی اور امت آنے والی نہیں ہے. ان النبوت والرسالت قد انقطعت فلا نبوت بعدی ولا رسالت بعدی، انا آخر الانبیاء وانتم آخر الامم. حضور نے فرمایا میں آخری نبی ہوں، تم آخری امت ہو. میرے بعد جس طرح سے کوئی نبی نہیں ہے، تمہارے بعد کوئی امت ہی نہیں ہے. اور یہ دیکھیے، اس امت کے پہلے کے لوگ بہت نیک ہے، اور آخر کے لوگ بہت زیادہ گناہگار ہے. نیک لوگوں کو پہلے رکھ دیا اور گناہگاروں کو آخر میں رکھ دیا. یہ بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک شان ہے، کیونکہ آخر کے لوگ قیامت کے قریب ہوں گے، ان کے گناہ بھی زیادہ ہوں گے، تو وہ قبر کی زندگی بہت کم گزاریں گے. یہ احسان ہوا سرکار دو عالم وطن کا. آخر میں آ کر سرکار دو عالم نے اپنی امت کو آسان کر دیا کہ اے میری امت، تمہاری عمریں کم رہے گی، جس کی وجہ سے تم گناہ بھی کم کرو گے. پھر مر جاؤ گے تو قبر کا عذاب اگر تم پر ہوگا، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اس کی بھی مدت کم ہوگی، بہت جلد ختم ہو جائے گا. وہ سفر بہت جلد ختم ہو جائے گا. لمبا سفر اگر ہے، سہولت بھی کم ہے، تو کیا کریں گے؟ یہاں سے حیدرآباد جانا ہے، 200-250 کلومیٹر اگر فاصلہ ہے، یہاں پر سیٹ نہ ملے تو تکلیف ہے. لیکن یہاں سے پھر ہم اجمیر جا رہے ہیں، راجستھان جا رہے ہیں، پھر اس میں سیٹ نہ ملے تو 2 رات 1 دن کیسے گزاریں گے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر میں تشریف لا کر، اس امت کو آخر میں لا کر یہ احسان کر دیا کہ تم پر عذاب قبر اگر ہوگا، قبر کی تنگی ہوگی، تب بھی کم ہوگی. مگر ہمارا حال دیکھیے، اس تنگی کو دیکھ کر اس کا مطلب یہ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ گناہ کرتے جاؤ، خبر ویسے ہی چھوڑ دے. بھائی تھوڑے ہی دن رہنا ہے نا،
अब थोड़े दिन का हिसाब हम खुद करके देख ले कि कितने देर के लिए हम तकलीफ बर्दाश्त कर सकते हैं, कितने देर के लिए हम तकलीफ बर्दाश्त कर सकते हैं। हमारे पास सबर का मादा तो खत्म हो गया, पूरे को खत्म हो गया ना, थोड़ी देर के लिए भी हम तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकते। हुजूर ने फरमाया बुखार जो आता है 3 दिन तक अल्लाह का मेहमान बनकर आता है, क्या हम छोड़ सकते हैं उसको? आते ही अब आना दूर की बात, सिम्टम्स नजर आए फौरन गोली डाल देते उसको, क्योंकि बुखार आएगा तो एक रात के लिए भी हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। जो एक रात के बुखार को बर्दाश्त न कर सके, एक रात न सोया तो दूसरा सारा दिन बोलता रहता कल रात में नींद सही नहीं, 3 टाइम के खाने में से 1 टाइम नाश्ता अगर सही नहीं हुआ या सही पका हुआ नहीं मिला, चटनी सही नहीं मिली, इस पर ही बात करने वाले रहते हम, सुबह में नाश्ता सही नहीं हुआ भाई हमारा, दोपहर तक बोलते रहते भाई सुबह में नाश्ता सही नहीं हुआ। नाश्ता बिल्कुल नहीं हुआ ऐसी बात नहीं है, सही नहीं हुआ, हो गया नाश्ता बड़ा, नाश्ता तो किए मगर जैसे हमारे मिजाज का होना था वैसा नहीं है, उसको बर्दाश्त नहीं कर सक रहे, तो कब्र की तकलीफ को कितने साल तक हम बर्दाश्त कर सकेंगे? तो ये एक बहुत बड़ा मरहला है, इस पर ईमान लाना, इस पर यकीन करना बहुत जरूरी चीज है, इसको तैयारी करो। जहां तक अहादीस में कब्र हर दिन पुकार कर कहती है इंसान को, यहां तक की हदीस में आए है आए बात 25 मरतबा कब्र हर दिन इंसान को पुकारती है और कहती है कि ऐ इंसान मुझे क्यों भूल गया तू, क्या मेरे साथ तेरा सामना होने वाला नहीं है? तू जब दुनिया की तैयारी कर रहा है तो यहां आने की भी तैयारी कर, यहां भी तुझे वक्त गुजारना है, वहां वक्त गुजारना है, कियामत के इंतजार में रहना है, वहां पर जब तक कियामत नहीं आएगी कहां रहना है? मरने के बाद वहीं रहना है। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर पिछले जितने लोग गुजरे हैं हजारों साल गुजर गए उनके, क्या हो रहा है उनपे, क्या गुजर रही है उनपे, हजारों साल उनके गुजर गए। कब्र एक एकदम बेहतरीन चीज भी है और एकदम खतरनाक चीज भी है। जैसे एक ट्रेन है जिसमें बिल्कुल एक जनरल कंपार्टमेंट है और एक फर्स्ट क्लास है, डबल एसी है, कितना फर्क है, वही उसी इंजन को लगे हुए डब्बे हैं, एक जनरल कंपार्टमेंट है और एक स्लीपर का है और एक बिल्कुल एसी का है, एयर कंडीशन का है। जो जहां बुक कर लिया टिकट उसके लिए वहां का इंतजाम होगा, जनरल में क्या हालत होगी देखिए, ना वहां सहार खाना सही रहेगा, ना वहां बैठने की भी कभी गुंजाइश नहीं रहेगी, वहां सहूलत भी नहीं, और हर तरफ से उस जनरल कंपार्टमेंट में उधर के इधर के गलीज लोग जमा हो जाते, उसकी तकलीफ रहती भाई ये लोग यहां क्यों आ गए, देहातों के लोग चढ़ जाते कभी, उनके पास अजीब गरीब चीजें, उससे भी हम बेजार होते। ये हालात हम देख चुके हैं, ये मुशाहदे में है, ये पूरे अल्लाह तबारक व तआला क्यों बता रहा है, बार बार कह रहा है तुम जमीन में सफर करके देखो, सैर करके देखो, कुल सीरु फिल अर्दी फंदुरु, देखो और उसमें गौर करो कि उसमें हमारी निशानियां है, कि हम तुम्हें क्यों सैर और सफर करने की तलकीन करते हैं, जरा सफर करके तो देखो कि तुम सफर को किस तरह से बर्दाश्त कर सकते हो और कहां तक बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये तो सफर की तो दूर की बात है, हमारे घर ही में जहां हम रोजाना जिंदगी गुजारते हैं कोई चीज कमी रह जाए तो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, और जहां एक ऐसे मकाम पर जाना है जहां पर कोई चीज नहीं है, एक चीज की कमी जहां हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, और ऐसे मकाम पर जाना है कोई एक चीज भी नहीं है, सिर्फ एक कफन है, सिर्फ एक कफन है, उसके सिवा दूसरी चीज ही नहीं है वहां पर, तैयारी करो बोल रहे, इसलिए वहां तन्हा है यहां हमेशा रहना है, ये कफन इसका कोई एतबार नहीं है। जैसे ही उसको दफन कर दिया जाता है अल्लाह तबारक व ताला
अगर नेक वो बंदा है तो उसके लिए जन्नत से हरीर का रेशम का बिस्तर आएगा। मेरा बंदा एक कफन में तुम्हें बजाहिर नजर आ रहा है, इससे तो कोई ताल्लुक नहीं है। इसीलिए बहुत से ऐसे मुर्दों को भी लोगों ने, देखने वालों ने देखा है, कई साल गुजर गए उनके कफन को भी मट्टी नहीं लगी। कपड़ा तो गल जाना था, नहीं खत्म हो जाना था, उनके कपड़े को भी अल्लाह तबारक व तआला धब्बा नहीं लगने दिया। ऐसे भी लोग गुजरे हैं, उसका एतबार रखे हैं। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का वक्त आखिर आया, वक्त आखिर आया तो हजरत सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा कफन का इंतजाम करने लगी। अपने गुलाम को, खादिमा को भेज कर कहने लगी, अच्छा उम्दा कफन लेकर आओ। इधर तैयारी हो रही थी, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, ऐ आयशा क्या कर रही है, मेरे लिए कफन के लिए नए कपड़े का इंतजाम कर रही है। नया कपड़ा तो जिंदों को अच्छा मालूम होता है, मुर्दे को नया कपड़ा देकर क्या करूंगी। जिसको मट्टी में फेंकना है उसके लिए नया कपड़ा, बात समझ में आने वाली नहीं है। मट्टी में जिसको लिटाना है, क्या मट्टी में बैठने वाला नया कपड़ा पहनकर बैठता है? नए कपड़े का असल हकदार तो जिंदा होता है, मुर्दों के लिए तो पुराना पैवंद वाला कपड़ा ही बहुत ज्यादा है। तो आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, अब्बा हुजूर आप खलीफतुल मुस्लिमीन हैं, क्या हम आपको ऐसे मामूली कफन में लपेट दें? तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, अय आयशा अगर अल्लाह तबारक व तआला के पास अबू बकर का कोई मकाम है, उसकी नजर में इसका कोई मकाम और मर्तबा है, तो तुम नया कफन भी मुझे पहनाओगी तब भी मेरे लिए वो बहुत कम होगा। अगर अल्लाह के पास मेरा कोई मकाम नहीं है तो पैवंद वाला कफन भी मेरे लिए बहुत ज्यादा हो जाएगा। अगर मैं अल्लाह के पास गुनाहगार हूं तो मैं फटा पुराना पैवंद वाला कफन भी पहनने का लायक नहीं रहूंगा, वो भी खत्म हो जाएगा। अगर मैं अल्लाह के पास उसकी नजर में कोई मकाम रखता हूं तो अल्लाह तबारक व ताला मुझे इस नए कपड़े से बेहतर लिबास अता फरमाएगा, मेरे लिए जन्नत से रेशम का कपड़ा आएगा अगर मैं उसके पास कोई मकाम रखता हूं। तुम देकर क्या करोगी? कहां है नजर उनकी, कहां है उनका मकाम? इसीलिए सारी जिंदगी वो लोग अपने आप को जब भी किसी मकाम पर रखते तो मुर्दा तसव्वुर करके रखते थे, जब ये हालत आ जाए तो क्या करूंगा। जब हम अच्छे कपड़े पहन लेते, कभी देखकर अपने आप को खूबसूरत नजर आते हैं तो खुशी हो जाती है। ऐनक में देखते हैं तो अरे मैं इतना खूबसूरत नजर आ रहा हूं। किसकी वजह से खूबसूरत नजर आए? कपड़ों की वजह से ना। वो अच्छा सूट पहन लिए थे, अच्छी शेरवानी पहन लिए थे, जिसको पहनकर हम आईना के सामने ठहर कर अपने आप में खूबसूरती महसूस कर रहे हैं, कपड़ों की वजह से हम अपनी हकीकत में नहीं हैं। क्या थोड़ी देर के लिए हम ये तस्वीर नहीं कर सकते कि जो जिस्म आज उम्दा लिबास पहना हुआ है, लिबास फाखिरा पहना हुआ है, सूट और शेरवानी पहना हुआ है, यही जिस्म रहेगा एक दिन, लेकिन इसको पहनने के लिए न ये सूट रहेगा न ये शेरवानी रहेगी, सिवाय वो दो गज कपड़े के कुछ और नहीं रहेगा, ये उसका लायक है। यहां तो पहनने के बाद खत्म हो जाएंगे दोस्त, ये लिबास खत्म हो जाएंगे। इस जिस्म को हमेशा के लिए रेशम पहनने का हकदार बनाए, इसको उस लायक बनाए कि अल्लाह तबारक व ताला मरने के बाद से कियामत के दिन आने तक इसको ले रेशम और हरीर में लपेट कर रखे। ये कौन है? ये अल्लाह तबारक व ताला के वो बंदे होते हैं जिन्होंने अल्लाह के मंशा के तहत जिंदगी गुजारी, जिसके सामने आखिरत की फिक्र हो, कल जाना है मुझे, ये ख्याल जिसका हो उसकी जिंदगी अलग होती है, उसको समझाने की जरूरत नहीं है, हर कदम फूंक फूंक के रखता है, वो खुद अपनी जिंदगी के रास्ते तय कर लेता है। जिसको वहां जाना है, वहां के मंजिल का सामना करना है, उसकी जिंदगी अलग हो जाती है।
उसको समझाने की जरूरत नहीं। आज हजार बार समझाने के बाद जब होता देख लेंगे। और ये भी एक जाम आ गए मुसलमानों में कि भाई सरकार दो आलम सल्लम खबर में तशरीफ लाएंगे और सरकार दो आलम सल्लम की शफात हो जाएगी, हम फला पीर की निस्बत के रखने वाले हैं। ये पीरों की निस्बत रखने वाले भी बड़े चक्कर में चले गए। 1400 साल के बाद आकर किसी पीर की निस्बत पर नाज करते करते अमल को छोड़ दिए, कब्र की तैयारी को छोड़ दिए। आज हमारा यकीदा है वहां सहाबाए किराम किसके मुरीद थे, वो किसके हाथ पर हाथ रख के बैत किए थे। हम 1400 साल बाद आकर जिस पीर के हाथ में हाथ देते हैं और फखर करते हैं, सहाबा को क्या करना चाहिए था जिन्होंने मोहम्मद रसूलुल्लाह के हाथ में हाथ देकर बैत किया। और अल्लाह तबारक व तआला उनकी बैत का जिक्र कुरान में कर रहा है, इन्नल्लज़ीन युबायिउनक इन्नमा युबायिउन अल्लाह। ऐ वो मेरे महबूब के जानिसारों, तुम जिस हाथ पर बैत कर रहे हो, जिसके साथ बैत कर रहे हो, तुम अल्लाह के रसूल के साथ बैत नहीं कर रहे हो बल्कि तुम मेरे साथ बैत कर रहे हो। इन्नमा युबायिउन अल्लाह, तुम्हारा पीर मैं हूं। यदुल्लाही फौका अयदीहिम, बज़ाहिर तुम्हारे हाथों पर मेरे महबूब का हाथ है, हकीकत में वो मेरा ही हाथ है, मेरे हाथ पर तुम्हारा हाथ है। यदुल्लाही फौका अयदीहिम, उसके बावजूद उनकी जिंदगियां ये है। रिश्ता हमने तफसील से सुना, कब्र का जिक्र आता तो हालत दीगर हो जाती थी। सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु का वक्त आखिर आया, ज़ारो ख़तार रो रहे थे। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा शेरे खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु खरीब थे, कहने लगे, ऐ उमर, क्या मौत से डर के रो रहे हो, क्या मौत की वजह से रो रहे हो? कहा कि है अबुल हसन, मौत से नहीं, मौत के बाद आने वाली जिंदगी को सोचकर रो रहा हूं। मौत नहीं, मौत के बाद जो मरहला है उसके बारे में सोचकर रो रहा हूं। हजरत अली ने फरमाया, आए उमर, तुम्हें रोने की क्या जरूरत है? सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे बारे में फरमाया और मैंने सुना। हुजूर ने फरमाया कि उमर इब्नुल खत्ताब सिराज अहले जन्ना, जन्नत तो अल्लाह ताला बना दिया मगर जन्नत में अल्लाह ने आज तक चराग को नसब नहीं किया। ऐ उमर, वो जन्नत की रोशनी जिस चराग से होती है वो चराग तुम ही तो हो, अहले जन्नत की के चराग तुम हो। हुजूर ने फरमाया, ये कहना था हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की आंखें खुल गई, कहने लगे, ऐ अली, क्या तुमने सरकार से सुना? क्या तुम कसम खाओगे? हाँ, मैं बिल्कुल कसम खाऊंगा, मैं भी गवाही दूंगा, मेरा ये बेटा हसन भी गवाही देगा। ऐ अली, ये जो बात हदीस तुम यहां सुना रहे हो, क्या कयामत के दिन भी अल्लाह के पास सुना सकते हो? ताकि ये हदीस रखकर मैं जन्नत पे चला जाऊं। जिंदगी पूरी कुर्बान कर दिए उसके बावजूद आखिरत के बारे में डर रहे हैं। क्या उनको इस बात की इत्मीनान हासिल नहीं थी कि हम क्या, हम तो सहाबा है सरकार के, हमें खबर कैसे दबाएगी? ये नहीं फरमाया, हम तो हिजरत करने वाले हैं, खबर का अजाब हम पर कैसे होगा? हम तो जगह करने वाले हैं, खून बहाने वाले हैं, जाने कुर्बान करने वाले हैं, हम पर खबर का क्या असर होगा? ये नहीं सोचा उन्होंने। सब कुछ तैयारी रखकर भी कुछ भी तैयारी न करने वाले की तरह जिंदगी गुजारे, और कुछ भी तैयारी न रख के बेफिक्री की जिंदगी है। और ये माहौल आजकल का नौजवानों का माहौल हो, बिल्कुल गुनाह करते हुए डर भी खत्म हो गया और फखर कर रहे हैं कि मैं ये काम किया, गुनाह करके फखर कर रहे हैं, जायदादों पे फखर कर रहे हैं, मनसब पे फखर कर रहे हैं कि मैं फला मनसब पे हूं। अरे जो जिसका आखिरी और हकीकी मनसब कब्र हो और वो दुनिया में किसी और चीज पर फखर कर रहा है, इससे बड़ा बेवकूफ कोई है? एक बड़ा मनसब है जहां से एक शख्स का इंतकाल हो गया, अब फौरन दूसरे को अपॉइंटमेंट देना था, अपॉइंट करना था, वो शख्स दूसरे ही दिन आ गया और वो खुशी से अपने साथियों को लेकर फोटोग्राफी कर रहा है, मिठाई भी तकसीम कर रहा है।
अरे बेवकूफ नादान, तू जिस मनसब पे आकर खुश हो रहा है, कल इसी मनसब पर जो शख्स था वो कहां गया? इसी मनसब पर, इसी कुर्सी पर तुझसे पहले जो शख्स बैठा हुआ था वो आज क्यों नहीं है? तू कैसे आ गया? वो मर गया तो तू आया, तो तू कब तक रहेगा यहां पर? तू कब तक रहेगा? ये घर पहले किसी का था, आज हमारा है, हमारे बाद फिर किसी का रहेगा? जब पहले हमारा नहीं था तो बाद में भी हमारा नहीं रहेगा, थोड़ी देर के लिए है वो। तो ये भूलने वाला इंसान है, जिंदगी के नौजवानी के मजे में और उसमें चूर हो गया और भूल गया। रातों की नींद जरा देर, फजर के लिए उठ नहीं सकते हम, नींद खराब हो जाएगी हमारी, तहज्जुद की बात नहीं कर रहा मैं, नींद खराब हो गई, हो जाएगी। हुजूर ने फरमाया ये जो रातों में इबादत करने वाले हैं, अंधेरे में रात में जो इबादत करता है, अल्लाह तबारक व ताला इसके सबब खबर के अंधेरे को दूर कर देगा। तो रात की तारीकी को बर्दाश्त दुनिया में किया है, तो फिर खबर में आने के बाद उस तारीकी को तुझे तुझ पर मुसल्लत होने नहीं दूंगा। यहां तक कि हदीसों में मफहूम आया है कि वो तहज्जुद की तारीकी एक तरफ से आ जाएगी, अजाब का सामना करेगी और कहेगी, खबर के अंधेरे के सामने आ जाएगी, ऐ खबर के अंधेरे हट जा, मैं इसकी जिंदगी के वो अंधेरे हैं जो वो तहज्जुद में उठता था, अल्लाह तबारक व ताला, वो उठता था तारीकियों में, अंधेरे में उठता था, अल्लाह तबारक व ताला जिंदगी के तहज्जुद के अंधेरों को आज नूर बनाकर भेजा है। इसके लिए फुर्सत नहीं है। और जिनको ये सारे हालात सामने होते थे उनको नींद भी कम लगती थी। हम तो कल का दिन कैसे गुजारना है उस एतबार से रात गुजारते ना। अब हर इंसान के लिए आने वाले दिन का अलग मेयार है, और मुसलमान के लिए आने वाला दिन कब्र और आखिरत है। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी नसीहत की चीज है, कब्र या तो आबाद है या तो बर्बाद है, दोनों भी चीजें इख्तियार में अल्लाह तबारक व ताला ने रख दिया। तुम चाहो तो अपने लिए आबाद कर लो, चाहे तो बर्बाद कर लो, दोनों हमारे हाथों में रख दिया, हमारे इख्तियार में खुला छोड़ दिया, वहां क्या चाहते हो कर लो, तुम्हारा इख्तियार है। लेकिन ये बात तो यकीन है वहां तुम जाओगे, उसका बय्यन सबूत क्या है, जाने का यकीन क्या है? अल्लाह ने हमको किससे बनाया? मिट्टी से बनाया। मिट्टी से बनाया नहीं तो फिर मिट्टी में बनाया हुआ कहां जाना? मिट्टी में जाना है। ये खुद बता दिया कि तुम वहां से बने हुए हो, फिर वहां तुम्हें लौटा दूंगा। मिन्हा खलकनाकुम। इसीलिए सुन्नत है जब हम मुर्दे पर मिट्टी डालते ना, क्या बोल के डालना है? मिन्हा खलकनाकुम। अरे ये जो आज कब्र में आया है ये इसी मिट्टी से बना हुआ था। वफीहा नुईदुकुम। अब आज अल्लाह तबारक व ताला इसी मिट्टी में उसको लौटा रहा है। व मिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। और कियामत जब बरपा होगी तो इसी मिट्टी से उसको उठाएगा, जिस तरह पहले बनाया था अब फिर दफन कर दिया, फिर यहीं से उसको उठाएगा। कब्र की मिट्टी को लेकर फिर रहे हैं और कब्र से अनजान है, इससे बड़ा कम अकल कौन होगा? होशियार शख्स वो नहीं जो दुनिया में सहूलतों का इंतजाम कर ले। किसी के घर जाते हैं, बहुत सी सहूलतें नजर आती है तो फौरन जहन मुतासिर हो जाता है, फिर इनके घर में ये भी है, फर्नीचर वो भी है, इतनी कुर्सियां हैं, इनके बाथरूम में ये सहूलतें हैं, सब देख लिए, घर में एयर कंडीशन है, कूलर भी है, वो है, सब खुश हो गए। ये होशियार आदमी है। बस किराए के घर में अगर कोई शख्स पूरा घर आबाद करके रखा तो ये होशियार आदमी होगा, जहां से जाना है उसको आबाद करके रखा है। आबाद आदमी वो है जो कब्र की दुनिया को आबाद करे, उसको आबाद करने के लिए अपने ईमान को बनाए, अपने हर अमल का हिसाब करके देखे, हमारा अमल वहां आएगा, हमारा हर अमल वहां पेश होगा और कहेगा, वो हर एक अमल एक सूरत लेकर आएगा। नमाज पढ़ते हैं हम अपनी नमाज को भी देखे हैं नहीं देखे ना, कब्र में देखेंगे।
نماز کتنی اچھی ہے اتنی اچھے انداز میں نظر آئے گی. آج رشتے تلاش کرنے جاتے نہیں ہم, عورتوں کو لے کر جاتے, وہ سر کے بالوں سے لے کر وہ پیروں کی انگلیوں تک, یہ انگلی بڑی نہیں رہنا, یہ چھوٹی نہیں رہنا, یہ گول نہیں رہنا, یہ بال مڑے ہوئے نہیں رہنا ہے نا ہمارے پاس, یہ خود تخلیق کرے ایسا. اتنی تو ہمارے پاس نزاکت ہے, ذریع صورت ٹیڑھی ہے, ناک ٹیڑھی ہو نہیں کرتے ہم. ہماری نماز بھی اسی شکل میں آئے گی جیسی نماز ہم پڑھتے تھے. نماز میں رکوع صحیح نہیں ہے, نماز ٹیڑھی آئے گی. نماز میں ذرا برابر بھی خشوع اور خضوع نہیں ہے, وہ نماز بدصورت لے کر آئے گی اور کہے گی انا عملک القبیح, حدیث میں لفظ آ کے ہے, وہ عمل کہے گی میں تیرا عمل ہوں مگر تو مجھے صحیح انداز میں نہیں کرا تھا, برے انداز میں کرا تھا, اسی بری صورت کو لے کر میں آئی ہوں. بری چیز کو پسند نہیں کرتے نا ہم, ذرا برابر کچھ کور پھٹا ہوا ہے چیز نہیں لیتے ہم, ابھی یہ پیکنگ صحیح نہیں ہے اس کا, ارے ٹماٹے خرید لے جاتے ذرا ایک طرف جو ہے کیڑ آ گیا لیتے ہم, 2 کلو لو 10 کلو لو ایک کیڑ کا ٹماٹر نہیں آنا, وہ آدمی وہ رکھ کے کیا کرنا انہیں, وہ جو بیچنے والا ہے پورے ہر آنے والا کھیر کا ٹماٹر کوئی لینا نہیں چاہتا, وہ بیچارہ رکھ کے کیا کرے گا. 25-20 ٹماٹے ہم لیے, اس میں سے ایک کھیر کا ٹماٹر ہر شخص لیتے جائے تو کس کا خزانہ چل جانے والا ہے. ایک ٹماٹر کھیر کا آنے سے کیا قیامت ہمارے گھر میں آنے والی ہے, کون سا بڑا نقصان ہونے والا ہے. ہمارا مزاج اتنا اونچا ہے کہ ایک کھیر کا ٹماٹر پسند نہیں کرتے ہم. اور ہمارے اعمال کیسے ہیں, ہماری صورتیں کیسی ہیں, ہمارے اولاد کیسے ہیں, ہماری زندگی میں سنت رسول کتنے دور تک ہے, نہیں دیکھیں ہم کتنے کیڑے پڑے ہوئے ہیں زندگی میں ہمارے, ہمارے اعمال کیڑوں سے کتنے بھرے ہوئے ہیں ہم نے اس کو تو دیکھا نہیں. اور جب ہم اب کسی چیز سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو بالکل پاک صاف ہونا چاہیے, بالکل پاک صاف ہونا چاہیے. ترکاری کے منڈی میں جا کر دیکھو ایسے لڑتے رہتے لوگ, دیکھو ذرا برابر بھی ہمارے فائدے میں کمی نہیں آنا, اگر آ جائے تو پھر چھوڑیں گے نہیں ہم. حالانکہ یہ نقصان کوئی نقصان ہی نہیں ہے دوست, وہ کیڑ کا ٹماٹر پورا اٹھا کر پھینک دے, کون سا بڑا نقصان ہو گیا ہمارا. تو یہ جو مزاج دنیا میں فائدے کا ہے وہ مزاج آخرت کے اعتبار سے کیوں نہیں ہے. یہی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی زندگی ہوتی تھی, جس طرح ہم دنیا کے ذرے نقصان کو برداشت نہیں کر سکتے ہیں, صحابہ کرام آخرت میں بھی ذرا برابر نقصان آنے نہیں دیتے تھے, وہاں بالکل صاف و شفاف چیز کو لانا پسند کرتے تھے. تو دوستو یہ ہمارا مٹی سے بنایا جانا بہت بڑی دلیل ہے کہ ہم قبر سے بنے ہوئے ہیں, اسی مٹی کو لے کر پھر رہے ہیں اپنے ساتھ, کہاں تک جائیں گے. وہی مٹی ہے ہمارے پاس جو ہمارے جسم پر لگی ہوئی ہے, ہر آن ہمیں بتا رہی ہے. یہ جو حدیث ہے کہ قبر پکارتی ہے, کہاں سے پکارتی ہے, وہ تارا پیٹ سے, گورنر پیٹ سے, بھوانی پورم سے, نہیں یہیں سے پکار رہی ہے. وہ مٹی وہاں نہیں ہے, یہیں پر وہ مٹی ہے, یہیں سے پکار رہی ہے. وہ دل کی آواز ہے. اگر کان ہوتے ہمارے تو سن سکتے تھے, ہمارے کان تو بہت سی غلاظتیں سننے کے عادی ہو گئے نا, گانا سننے کے عادی ہو گئے, گالیاں سننے کے عادی ہو گئے, چغلی اور غیبتیں سن کر مزہ لینے کے عادی ہو گئے, تو پھر ان کانوں کو وہ آواز سنائی نہیں دیتی. کچھ تو وہ تھے اس سے آگے کی آواز بھی سنتے تھے. جب آیت نازل ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے اس عالم ارواح میں پیدا ہونے سے پہلے عالم ارواح میں سارے روحوں کو جمع کر کے اللہ نے کہا تھا الستُ بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, تو ہم نے کہا تھا بلا, اے اللہ کیوں نہیں تو ہمارا رب ہے, کس کو یاد ہے یہ جواب. ہم نے یہ جواب دیا ہے مگر آج کسی کو بھی یاد نہیں ہے. حضور نے جب فرمایا, یہ آیت تلاوت فرمائی, حضرت علی مرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کر کہنے لگے یا رسول اللہ قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو نبی برحق بنا کر بھیجا, علی کے کانوں میں آج بھی وہ آواز سنائی دے رہی ہے. کون سے کان تھے وہ, کتنے پاک لوگ تھے,
कभी उनके कान में कोई बुराई नहीं आई थी। ये कान सुन सकते हैं, बहुत सा मैल जमा हो गया, इसीलिए दुनिया के एतबार से मैल जमा हो जाए तो दुनिया वालों की बातें सही सुनाई नहीं देती। रूहानी एतबार से मैल जमा हो जाए तो रूहानी सदाए इस कान में नहीं आती। इसीलिए अजान, वो तो छोड़ो दूर की बात, अजान की लज्जत भी नहीं है ना कानों को हमारे। अजान सुनने के बाद क्या कैफियत है? पानी से मछली को निकालने से जैसा बेताब हो जाती है, अजान की आवाज आने के बाद इसका कदम न उठे तो मोमिन भी वैसा बेताब हो जाता है। उस सदा का कानों पर यह असर है। खैर, बात हमारी तवील हो रही है, इंशाल्लाह हम आगे चल के भी, जब तक ये खबर का तसलसल है, जितने इस पर हम मजामीन ला सकेंगे, यहां तक कि हमें यकीन हो जाए कि ये मरहला हमारा आने वाला है, और वो यकीन हमें तैयारी पर आमादा करने लगे, ऐसा यकीन बन जाए, हम इंशाल्लाह इसके जितने भी इसमें मजामीन आएंगे उस पर हम अल्लाह तबारक व तआला के हौल कुव्वत से बात करेंगे, और आखिरत के ऊपर ईमान लाने के बारे में हम तफसीली बात आइंदा के नशिस्तों में करेंगे। अब अल्लाह ताला के बारगाह में दुआ करता हूँ कि अल्लाह जो कुछ कहा गया सुना गया अमल की तौफीक अता फरमा, हमारे हाल पर रहम करम फरमा, हमें तौबा की तौफीक अता फरमा, जख्त खबर से महफूज फरमा, वहशत खबर से महफूज फरमा। तुझे वास्ता है तेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लून अला नबी या अय्युहल लदीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله